गाइस, आज मम्मा का बर्थडे है तो मैंने उनको गिफ्ट दिया है। तो चलिए इसको ओपन करते हैं। आप भी देखिए मैंने क्या सरप्राइज गिफ्ट दिया है। तो चलिए इसे ओपन करते हैं। गाइस, इनके एक्सप्रेशन से लगता है कि मम्मा को ये गिफ्ट बहुत अच्छा लगा है। गिफ्ट बहुत पसंद आया है तो आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए। बाय बाय।